गीता सचदेवा है। मैं हॉस्पिटल में रात को मंडे को आई थी, तो मुझे बहुत ज़्यादा ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रही थी और ऑक्सीजन कम हो गई थी। तो डॉक्टर प्रशांत सर ने देखा तो अच्छे से ट्रीटमेंट किया और मुझे एडमिट कर लिया और 2 दिन आईसीयू में रखा और उसके बाद फिर मुझे 2 दिन रूम में शिफ्ट कर दिया। अब मैं बेटर महसूस कर रही हूँ और मैं आज डिस्चार्ज हो रही हूँ। Welcome. We're here to help you every step of the way.